बॉलिंग है बॉलिंग लड़के। क्या करता हूँ इधर किधर आ गया बॉलिंग करना। बड़े खतरनाक लोग हैं। गोली लेके आता ना, खसो जा रहा है कब से। जा बॉलिंग कर। ये कैसे हो गया? ये तो आसमानी जीतनी है, मैं नहीं खेलना। खेलना तो पड़ेगा, उसने बॉलिंग किया, बैटिंग भी तो करनी पड़ेगी। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी।